हेलो फ्रेंड्स। अभी मैं आपके सामने प्रेजेंट कर रहा हूँ रेड ड्रैगन कुर्मा रेड स्विचेस गेमिंग मैकेनिकल कीबोर्ड का अनबॉक्सिंग एंड रिव्यू। सो काइंडली वीडियो को एंजॉय कीजिए और लाइक एंड सब्सक्राइब कर दीजिए मेरे चैनल को। हेलो वेलकम दोस्तों। तो आज मैं आपके सामने अनबॉक्सिंग एंड रिव्यू करने वाला हूँ ये रेड ड्रैगन का कुर्मा ब्रांड नेम इसका। ये लेस की वाला कीबोर्ड है, आरजीबी गेमिंग कीबोर्ड विद रेड स्विचेस मैकेनिकल स्विचेस। तो बहुत ही अच्छा है। इसका रिव्यू भी मैंने पहले देखा हुआ था, तो जबकि आज मैं पहली बार इसको आपके सामने पेश कर रहा हूँ। तो मैंने जस्ट अमेज़न से इसको मंगाया है। तो सबसे पहले देखिए क्या करते हैं, इसको पहले पैकेट खोल के फिर इसके साथ इसको पूरा सैनिटाइज कर लेते हैं, जबकि ये बाहर से आया हुआ है। चलिए अच्छा, कोई नहीं, ये सैनिटाइज कर लेते हैं। अब सैनिटाइज करने के बाद क्यों आ रहा है भाई? चलिए सबसे पहले तो इसको अनबॉक्सिंग करते हैं। देखिए पहले मैं इसका सबसे पहले इसका अनबॉक्सिंग कर लेता हूँ। ठीक है, देखिए हो गया। अब ये अनबॉक्सिंग वाला अनबॉक्सिंग का सबसे पहले वाला जो एक्सप्रेशन है वो मैं आपके सामने दिखा रहा हूँ। देखिए सबसे पहले तो इसके पीछे में ये गेमिंग का कुछ दिया हुआ है। प्लस फीचर्स जो है जो हाई क्वालिटी ऑफ एलईडी पे है, और ओमेगा कीबोर्ड वाला सिस्टम भी है, और ये रेड ड्रैगन ब्रांड का दिया हुआ है। और उसके साथ आपके डिटैचेबल जो स्विच है, स्विच को डिटैच करने के लिए जो की चाहिए ये भी इसके अंदर में दिया गया है। हाँ, आपको इसका एमआरपी भी आपको मिल जाएगा। तो अमेज़न में अभी डील में मैंने लिया था इसको, करीबन ये मेरे को 2700 500 ऐसा में मेरे को आया था इसका। तो अभी इसका देख लेते हैं अनबॉक्सिंग। फर्स्ट इंप्रेशन में क्या-क्या आता है इसके साथ देखते हैं। क्या अच्छा पैकिंग दिया है। इसका तो बहुत ही अच्छा पैकिंग दिया है। तो पहले इसके साथ कीबोर्ड आ जाता है। देखिए एकदम छोटा-मोटा कैसा क्यूट सा कीबोर्ड है। आपको बहुत अच्छा लगेगा देखने में। स्विचेस भी सुनाएंगे, साइड में रखते हैं क्या रखते हैं, और इसके साथ आप काम भी कर सकते हैं। जैसे इसको आप अंदर में रख देते हैं। तो मैंने आपको बोला था कि रिमूवेबल कीज जो रिमूव करने के लिए स्विच है वो मिल जाता है आपको। ये अभी कुछ काम का नहीं है। और इसके साथ तो जन्म पत्री भी दिया गया है, जो लगता नहीं कोई पड़ेगा। इसको पढ़ाई करने के लिए कोई ज़रूरत नहीं है। आप लोग इसको देख सकते हैं। इसको भी रख देते हैं साइड में। और एक स्टिकर दिया गया है, देखिए, और एक अच्छा वाला स्टिकर दिया गया है। पता नहीं इसको कहाँ पे पेस्ट करना है, मैं कहीं भी कर दूँगा पेस्ट, कहीं से भी कर सकता हूँ। बस इसके साथ यही है। तो अभी इसको बॉक्स को भी साइड में रख देते हैं। अब मेन कीबोर्ड पे एक बार नजर मारते हैं। देखिए इसका जो वायर है दिया गया है वो काफी मोटा एंड ऑलमोस्ट काफी बड़ा वायर दिया गया है, जो कि ब्रेडेड तो है नहीं पर काफी मोटा है, जो अच्छा बहुत दिन तक चलेगा। और इसके अलावा जो बाकी जो कीबोर्ड का जो पहला फर्स्ट इंप्रेशन है वो तो बहुत अच्छा है, आप देख सकते हैं। इसका साउंड भी इतना मस्त है। बहुत छोटा कीबोर्ड है। पहले मैं अब तक जेब्रोनिक्स का जेब प्रो मैक्स यूज करता था, तो फिलहाल आज मैंने लिया है, तो इसका आगे वाला जाके देखते हैं इसका इंप्रेशन क्या रहता है, और ये देखने में कैसा रहता है, इसका आरजीबी इफेक्ट्स वगैरह कहाँ पे रहता है। और इसके पीछे भी इसको थोड़ा कीबोर्ड को थोड़ा इंक्लाइन करने के लिए मौसम स्टैंड दिया गया है। लेकिन इसका जो ब्रेडेड वायर है वो डिटैचेबल नहीं है, ब्रेडेड वायर नहीं है, सॉरी। और इसके पीछे थोड़ा सख्त वाला ब्रश है, तो जो स्लिप नहीं स्लिप करेगा, और जो बहुत अच्छा ग्रिप देगा। और बाकी अभी इसको कनेक्ट करके देखते हैं इसका आरजीबी वाला इफेक्ट क्या दिखेगा, कैसा दिखेगा।
और इसमें शायद एक गेम भी खेल के देखेंगे, तो वो वीडियो मैं भी आपको दे रहा हूँ, तो आप कंटिन्यू देखते रहिए। फर्स्ट इंप्रेशन में जैसा लगा मुझे, ये बहुत ही अच्छा कीबोर्ड है, आप लोग ले सकते हैं। इसमें डेडिकेटेड गेमिंग की दिया गया है, कॉल ऑफ ड्यूटी, बीजीएमआई, पबजी, गॉड ऑफ वार, इन सब गेम्स के लिए इस पर डिटेल्स इसका मैकेनिकल की डेडिकेटेड की दिया गया है। और ये आपको ये जन्म पत्र में देखने को मिल जाएगा कैसे इसका सेटिंग करना है। जो गेमिंग करते हैं उनके लिए बहुत अच्छा कीबोर्ड है बजट प्राइस में। वैसे ये ऐसा 7,000 6,000 का मिलता है, तो डील में मुझे मिल गया था, तो मैंने इसको ले लिया। तो चलिए अभी इसका आगे इसको लाइट जलाते हैं, लाइट जलाते हैं, फिर इसके बाद एक दो गेम खेल के भी देखते हैं। तो आएगा वीडियो फॉलो कीजिए। और ये मैं आपको की खोल के भी दिखा सकता हूँ अगर चाहे तो बोला गया है कि इसमें मैकेनिकल रेड स्विचेस है, जैसे कोई भी आप की इसको निकाल लीजिए। या देखिए, हाँ ये सच में रेड कीज है, और इसका आवाज भी मैं आपको बाद में दिखाऊंगा। और इसमें डेडिकेटेड गेमिंग स्विच मोड भी रहता है। देखिए इसका आवाज जैसे ब्लू स्विचेस या ब्राउन स्विचेस होता है ऐसा नहीं है। और इस प्राइस में आपको रेड की मैकेनिकल जो मिलना बहुत ही मुश्किल है, तो मेरे लिए बहुत अच्छा डील है। आप भी चाहे तो इसको ले सकते हैं, ये देखने में आपको बहुत मजा आएगा। तो चलिए मैं आगे आपको दिखाता हूँ कंप्यूटर लैपटॉप से कनेक्ट करके इसका RGB वगैरह कैसा इफेक्ट कैसा है। तो तब तक के लिए वेट कीजिए और गाना सुनते रहिए। एक प्यार का नगमा है, मौजों की रवानी, जिंदगी और कुछ भी नहीं, तेरी मेरी कहानी है। एक प्यार का नगमा है, मौजों की रवानी, जिंदगी और कुछ भी नहीं, तेरी मेरी कहानी। हाँ हेलो। तो अभी देखिए, मैंने अभी इसको लैपटॉप के साथ सेट कर दिया है, तो देखिए कैसा मस्त दिख रहा है। आप लोग भी बताइए कैसा दिख रहा है ये। इसको थोड़ा फोकस में आपको कर रहा हूँ, फोकस करके आपको दिखा रहा हूँ, तो देख लीजिए कैसा दिख रहा है ये। हाँ देखिए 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 देखिए, बहुत अच्छा दिख रहा है। तो अभी मैं इसका गेमिंग वगैरह चेंज वगैरह कर सकता हूँ। या हेलो फ्रेंड। तो अभी मैं आ गया हूँ अपने लैपटॉप के साथ, इसको कनेक्ट कर दिया है। तो आप लोग दिखाई दे रहा होगा कैसा मैं सेटअप किया हूँ। तो अभी फिलहाल मैं आपको 3-4 फंक्शन इसमें दिखा देता हूँ कैसे क्या होता है। तो पहले आपको क्या करना है, ये जो कीबोर्ड है, ये इस पे आपको 9 डिफरेंट LED RGB मोड आपको दिखाई देगा जो प्री बिल्ट है। आप उसी 9 बिल्ट को चला सकते हैं। तो एक एक करके मैं आपको दिखा रहा हूँ। जैसे कुछ करना नहीं है यहाँ पे, जैसे फंक्शन बटन को प्रेस एंड होल्ड करके रखना है, और इंसर्ट बटन को एक बार प्रेस करना है। तो आप देखिए कीबोर्ड अभी ये फंक्शन होगा, आप जहाँ पे क्लिक करेगा वहीं पे आएगा। देखिए देखिए देखिए, जैसे कि मैं आपको दिखा रहा हूँ, इसको मैं रख देता हूँ साइड में बॉल को फिलहाल के लिए। देखिए ये ट्रेस है, इसको ट्रेसेबल बोलते हैं। तो ये आपको ट्रेस करता रहेगा आपने कौन सा बटन प्रेस किया कि नहीं किया। देखिए मैं ऐसे प्रेस कर दिया, तो ऐसा करने वाले बाद जैसे ये फंक्शन बटन को प्रेस करके रखना है आपको, ये फंक्शन को प्रेस करके रखना है लॉन्ग प्रेस, उसके बाद ये इंसर्ट। देखिए ये दूसरा मोड आ गया। अब ये दूसरा मोड है, ये डेडिकेटेड गेमिंग मोड है। इसमें आपको गेम खेल के भी दिखा सकते हैं। ये डेडिकेटेड गेमिंग मोड है इसमें। जो जो लोग गेम खेलते हैं तो उसके लिए ये बहुत अच्छा मोड है। इस पे आपको WASD SD, ये चारों बटन काम करेगा। और इसके साथ इसमें डेडिकेटेड गेमिंग की आप गेम खेल सकते हैं। और इसके आगे के वीडियो में और भी आपको मिल जाएगा। सिर्फ फंक्शन एंड इंसर्ट की को प्रेस करना है। इसमें 9 प्री बिल्ट RGB मोड है जो चलेगा। उसके हिसाब से आप लोग देख के खेल सकते हैं। ये बहुत अच्छा कीबोर्ड है। तो थैंक यू फ्रेंड्स, ये वीडियो यही तक था। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग। अगर आप इसी तरह के वीडियो अगर आगे देखना चाहते हैं तो मुझे इनकरेज कीजिए। मेरे चैनल को क्वांटम ब्लॉग एंड अनबॉक्सिंग को लाइक एंड सब्सक्राइब कर दीजिए, और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए, ताकि जो नया वीडियो मैं अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन आप लोगों को जल्द से जल्द आ जाए। और चैनल में कुछ ब्लॉग देखना है तो वो भी आप कमेंट सेक्शन में डाल सकते हैं, ताकि मुझे आप लोग
चॉइस पता चल जाए और मैं इसी तरह से वीडियो बनाता रहूं। तो फिर जाने से पहले, चलते चलते मेरे ये गीत याद रखना, कभी अलविदा ना कहना, कभी अलविदा ना कहना।